नाइट बाय वोले सोयिंका। आज हम वोले सोयिंका की कविता नाइट का लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन इन हिंदी समझेंगे। पोम नाइट बाय वोले सोयिंका। 1. योर हैंड इज हेवी नाइट अपॉन माई ब्रो। रात, तुम्हारा हाथ मेरे माथे पर भारी है। यहाँ रात को एक इंसान के रूप में दिखाया गया है। कवि कहता है कि रात का प्रभाव उसके ऊपर बहुत गहरा और भारी है, जैसे कोई हाथ माथे पर दबा रहा हो। 2. आई बेयर नो हार्ट मर्क्यूरिक लाइक द क्लाउड्स टू डेयर। मेरे पास ऐसा चंचल दिल नहीं है जैसे बादल जो कुछ भी करने की हिम्मत करे। कवि कहता है कि वह भावनात्मक रूप से हल्का या अस्थिर नहीं है, वह साहसी नहीं है कि रात के प्रभाव से लड़ सके। 3. एग्जैसर्बेशन फ्रॉम योर सटल प्लाव। तुम्हारे कोमल मगर गहरे असर से दर्द और बढ़ जाता है। रात की चुपचाप फैलने वाली ऊर्जा कवि को भीतर से बेचैन कर देती है। 4. वुमन एज अ क्लैम ऑन द सीज क्रेसेंट। एक महिला जैसे सीप जो समुद्र के किनारे पर चुपचाप पड़ी है। यह पंक्ति रात की स्त्रीत्व रूपी छवि बनाती है, शांत, रहस्यमय और सिमटी हुई। 5. आई सॉ योर जेलस आई क्वेंच द सीज फ्लोरेसेंस। मैंने तुम्हारी ईर्ष्यालु आंख को समुद्र की चमक बुझाते देखा। रात की छाया समुद्र की प्राकृतिक रोशनी को खत्म कर देती है, जैसे कोई ईर्ष्या से सुंदरता को नष्ट कर दे। 6. डांस ऑन द पल्स इंसेसेंट ऑफ द वेव्स। लहरों की लगातार धड़कन पर रात नाचती है। यह पंक्ति बताती है कि रात लहरों की गति पर अपना नियंत्रण जमाती है, उसके साथ मिलकर चलती है। 7. एंड आई स्टूड ड्रेन्ड सबमिटिंग लाइक द सैंड्स। और मैं थक कर खड़ा रहा जैसे रेत खुद को समर्पित कर देती है। कवि कहता है कि वह पूरी तरह थक चुका है और रात के सामने आत्मसमर्पण कर रहा है। 8. ब्लड एंड ब्राइन कोर्सिंग टू द रूट्स। लहू और खारापन जड़ों तक बहते हैं। यह शरीर और आत्मा की गहराई तक जाने वाली थकान और भावनाओं को दर्शाता है। 9. नाइट यू रेन्ड सेरेटेड शैडोज थ्रू डैंक लीव्स। रात, तुमने गीले पत्तों के बीच कटे हुए साए बरसाए। यह एक डरावनी और रहस्यमयी छवि है। रात की परछाइयां पेड़ों के पत्तों के बीच से टपकती हैं। 10. टिल bathed in warm suffusion of your dappled cells। तब तक, जब तक मैं तुम्हारी छायाओं की गर्माहट में नहाया हुआ था। कवि पूरी तरह से रात की रहस्यमयी ऊर्जा में डूब गया है। 11. सेंसेशंस पेन्ड मी फेसलेस साइलेंट एज नाइट थीव्स। अनुभूतियां मुझे बिना चेहरे, बिना आवाज के चुपचाप चोरों की तरह सताती हैं। ये भावनात्मक पीड़ा और डर को दर्शाता है जो चुपचाप आता है, जैसे रात के चुपचाप चलने वाले चोर। हाइड मी नाउ व्हेन नाइट चिल्ड्रन हॉन्ट द अर्थ। अब मुझे छुपा लो जब रात की संतति पृथ्वी पर भटक रही है। कवि भयभीत है, रात के रहस्यमयी भटकते रूपों से खुद को बचाना चाहता है। 13. आई मस्ट हियर नन दीज मिस्टेड सेल्स विल येट अनडू मी। मैं कुछ नहीं सुनना चाहता, ये धुंध से भरी रूहें मुझे तोड़ देंगी। कवि मानसिक और आत्मिक रूप से टूटने की कगार पर है, वे कोई और पीड़ा नहीं सह सकता। 14. नेकेड अनबिडन एट नाइट्स म्यूटेड बर्थ। नंगा, अनचाहा, रात के मूक जन्म में वह खुद को पूरी तरह बेबस, असुरक्षित और अवांछित महसूस करता है, जैसे रात की शुरुआत में उसे कोई पहचान ना हो। निष्कर्ष, कंक्लूजन। ये कविता रात के सौंदर्य, रहस्य और भय को एक साथ दिखाती है। रात को एक रहस्यमयी और ताकतवर स्त्री की तरह देखा गया है।